हवा भी पूरा प्योर है, यहाँ का मिट्टी भी पूरा प्योर है, सब कुछ मतलब बोल सकते हैं। ये जो पूरा मेरे पीछे देख रहे हैं ना, ये जो सारा पूरा प्रोजेक्ट, ये हमारा एक सस्टेनेबल मॉडल जो उसका एक प्रोजेक्ट है, जहाँ पे पूरा नेचुरल फार्मिंग के बेस पे सब कुछ खेती यहाँ पे होता है। और यहाँ पे मल्टीपल चीज़ों का, मल्टीपल बहुत तरह का वेराइटी का सब कुछ चीज़ें हैं। तो यहाँ पे देखिए आज हम लोगों ने क्या क्या यहाँ पे कलेक्ट किया। हम ये जो इस वीडियो का जो आसपास जो अपलोड हुआ वीडियो आप देखेंगे तो इस ये जो हमारा मॉडल है ना, इसका बारे में आपको बहुत सारी चीज़ मालूम चल जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है सस्टेनेबल मॉडल में, एक तो सब गो आधारित है। तो गाय के गोबर से बायोगैस बनता है, बायोगैस से खाना भी बनता है, बायो सलाद से नेचुरल फार्मिंग होता है। तो नेचुरल फार्मिंग में बहुत तरह का, यहाँ पे मल्टीलेयर फार्मिंग हम लोग कर रहे हैं और देसी बीजों को हम लोग संरक्षण करने का काम कर रहे हैं, जो भी चीज होता है देसी भी। तो यहाँ पे हमारे लाइफ में अब पता है आपको क्या करना है, हम लोग ट्रेडिशनल चीजों को वापस लाने का काम करता है। तो उसके माध्यम से हम लोग प्रकृति को भी सेवा होगा, साथ साथ में लोगों का, क्योंकि आप जब अच्छा चीज खाएंगे आपका हेल्थ को भी ठीक होगा, और जो भी परमार्श कम्युनिटी बहुत सारे जुड़े तो सबको उनका भी रोजगार होगा। तो हमारा ये मतलब है कि एक सस्टेनेबल चीजों को बांधना, सबको हमें एक फिरोई में बांधना, जोड़ना। तो आज ये जो मेरे सामने देख रहे हैं ना, ये क्या है, मरिंगा। तो मरिंगा का गुण क्या है, मेडिसिनल बेनिफिट्स क्या है, आप सबको मालूम है, तो मैं वो नहीं बता रहा हूँ आपको। बट आपको जो मैं बताने वाला हूँ, मरिंगा का जो पाउडर अभी मार्केट में मिलता है ना, आप देखेंगे स्पेशली अभी मरिंगा पाउडर के लिए स्पेसिफिकली बहुत सारे वेराइटी को डेवलपमेंट किया गया है, बहुत सारा लैब में अलग अलग जगह पे यूनिवर्सिटी ने डेवलपमेंट किया है। तो वो उसका पत्ता बड़ा बड़ा होता है। तो आप बताइए, एक होता है देसी, एक होता है आप उनको स्पेशली बनाया गया ज्यादा प्रोडक्शन के लिए, तो किस में ज्यादा बेनिफिट्स होगा। तो ये जो देसी है, इसका पत्ता बहुत छोटे छोटे लेवल पे होता है, कि इसका पत्ता बहुत छोटा छोटा होता है, और इसका जो टेस्ट भी होता है ना वो अलग होता है। तो इसमें एक्चुअली हमारा देसी चीजों में सबसे ज्यादा बेनिफिट्स हमें पाया जाता है हेल्थ के लिए। तो ये हमारा देसी चीज है, इसको हम लोग एक्चुअली पाउडर बनाएंगे। तो ये हमारा हो गया सोचना। आपको हम लिखा है हमारे एक जो नया प्रोजेक्ट बन रहा है, तो वहाँ पे हम लोग ऐसे ही 100-200 पेड़ लगा रहे हैं। तो यहाँ पे जो पेड़ है ना, यहाँ पे भी हमारा काफी सारा पेड़ है। तो ऐसे पत्तों से हम लोग, और पत्ता देखिए पूरा फ्रेश पत्ता हम लोग यूज करते हैं, एकदम पूरा फ्रेश। तो इस ऐसे पत्तों से हम लोग उसको पाउडर बनाएंगे। और दूसरा ये हो गया हमारा, आज हम लोग साथ में क्या करेंगे, उसका साथ में हमारा कोशिश है, ये जो फूल है, फ्लावर्स है, तो ये फ्लावर्स को भी हम लोग पाउडर के साथ मिलाने का प्रयास करेंगे। मोरिंगा का जो फ्लावर्स है, इसको एटलीस्ट हम लोग भाजी के रूप में भी खाएंगे। एंड हम लोगों का प्रयास है कि पाउडर जो होगा मोरिंगा का जो पत्तों का, उसके साथ भी फ्लावर्स भी ऐड करेंगे। दूसरा मेरे हाथ में एक चीज है, देख रहे हैं ना, हाँ हाँ हाँ, ये ये अगर आप 1000 रुपीज किलो भी देंगे तब भी नहीं मिलेगा, क्योंकि बिकॉज ये ना नेचुरल होता है, ये फार्मिंग हुआ वाला मशरूम नहीं है। ये ऐसे जो जहाँ पे हम नेचुरल फार्मिंग होता है ना, वो खेत में ऐसे ही उगता है। और इसका टेस्ट इतना इतना गजब है, स्वादिष्ट है, मैं बता नहीं सकता हूँ आपको। और ये जो है ना, पीछे हमारा जो केले का खेती है ना, वहाँ पे देसी केले का खेती है, तो वो पूरा नेचुरल फार्मिंग के हुआ है, पूरा पूरा वहाँ पे नेचुरल फार्मिंग की खेती है। तो उस केले का खेती से ये चीज एक आया है, तो इसको बोलते केले का फूल। और ये हमारे यहाँ पे देसी केला का फूल होता है, और पूरा नेचुरल तरीके जो बायोसेलरी होता है ना, बायोसेलरी से ही खेती किया गया है। तो ये उसका फूल है, उसका अभी हम इसका इसका भी बहुत तरीके का सब्जी बनता है, आप बहुत तरीके का बना सकते हैं। इसको अब ऐसे बना सकते हैं जो नॉनवेज को भी फेल कर सकते हैं। तो ये हम लोगों ने आज खेत से कलेक्ट किया, ये आया, ये आया, ये फ्लावर आया, केला तो भरपूर मात्रा में है ही। तो ये सब घर में खाया जाता है ना, हम लोग घर में मैक्सिमम यही चीज यूज करते हैं। और दूसरा ये देखिए, कद्दू, बताओ तो अपना खेत से जब ये सारा चीज को लेंगे, खाएंगे, बैठेंगे, इससे बढ़िया क्या हो सकता है। आप शहर में रह के भी अगर हम लाखों रुपया कमाते हैं ना, एक सुकून नहीं मिल सकता है। खुले आसमान के नीचे मिट्टी में बैठ के एकदम प्रकृति के साथ रह के, हाँ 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 हाँ, क्या मैं बताऊं आपको। तो ये जो खुश है ना, हाँ, आपको खुश को लेना सीखना पड़ेगा। मैक्सिमम क्या होता है, लोग गांव में रह के भी सुखी नहीं रहते, क्योंकि ये जो चीज है ना, ये जो नॉलेज है, ट्रेडिशनल नॉलेज, प्रकृति के साथ कैसे रहना है, तो जीवन जीने का भी एक कला होता है, जो कौन सिखाएगा, आपका शास्त्र आपको सिखाएगा। इसीलिए हमें अपना शास्त्र का अध्ययन भी जरूरी है। जब उसका अध्ययन करेंगे ना, तो आप तब नेचर का महत्व को समझिएगा, नेचर से वो प्यार हो जाएगा आपको। तो ये जो चीज है ना, हम लोग इसमें बहुत खुश है, ऐसे चीज होता है।